अगर आपको वायरल इन्फेक्शन हो चुका है, आपको खांसी हो चुकी है, आपको बुखार हो चुका है, तो प्याली ले लें अंगूर का रस और उसमें चाय का चम्मच शहद मिलाकर पी लें। दिन में 2 से 3 बार पिएं और मुतवातर उसको यानी लगातार 3-4 दिन पिएं तो आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। अगले टिप पे चले जाते हैं। 2 प्याज लेनी है, आग पर उसको भून लें। जब उसका बैरूनी छिलका जलकर काला हो जाए तो छिलका उतार कर अंदरूनी हिस्सा रगड़ कर खूब बारीक पीस लें। वो बिल्कुल नरम से ना गुदा गुदा से हो जाता है। आपने उसको पीस लेंगे 2 सेकंड के अंदर ना वो जल्दी से पिसेगा। उसके बाद जब आप पीसेंगे ना तो उसके बाद उसका पानी निकलेगा, अर्क जो निकलता है आपने छान कर उसका पानी को अलग कर लेना है। फिर उसमें उतना ही शहद मिला ले या अमेजा 1 चाय का चम्मच सुबह शाम पीना। आप यकीन माने ये ना बड़ी बूढ़ियों का, वो हमारी नानी और दादी और उनकी भी नानी और दादी के ये टोटके होंगे। आपको खांसी में बेहद इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा आपको आफाका हो।